إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة وقال عز من قائل واتقوا فتنة واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون وقال عز من قائل والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم برادران اسلام دینی اور ملی بھائیوں نوجوان دوستوں احباب اور بزرگوں قابل احترام ماں اور بہنوں عزیز بچوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو اس دنیا میں اس لیے بھیجا ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی پر کاربند رہیں اللہ عز و جل کی رضا کہاں ہے اس کی جستجو کریں اسے تلاش کریں اور اس کے مطابق عمل کریں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگیاں کہاں کہاں ہیں کس قول میں کس فعل میں کس عمل میں کس عقیدے میں اس کی جستجو کریں پتہ لگائیں علم حاصل کریں اور اس سے اپنے آپ کو بچائیں اسی پر اپنی زندگی گزاریں اور پھر اسی پر ہماری اور آپ کی موت ہو جائے ہمیں اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی لیے پیدا فرمایا یہ وہ اصل مقصد ہے جس کے لیے ہمارا اور آپ کا وجود ہوا ہے ہماری تخلیق کا بنیادی مقصد اور اس کی غرض و غایت یہی اس کے سوا جو کچھ بھی ہم اس دنیا میں دیکھ رہے ہیں یا ہم خود فطری طور پر کر رہے ہیں یہ ساری چیزیں اسی سب سے اہم اور بنیادی مقصد کے تقاضوں کا حصہ ہیں اسی کو بپا کرنے کے لیے اسی پر عمل کرنے کے لیے اور اسی مقصد پر چلنے کے لیے میرے بھائیوں سبب اور ذریعہ ہیں اس کے سوا کچھ نہیں اس لیے ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہر پل ہر لمحے یہ ہے کہ ہم ہمیشہ اپنی مقصد زندگی پر غور کریں اپنی تخلیق کی غرض و غایت پر ہمیشہ نظر رکھیں کسی بھی طرح کے ماحول میں کسی بھی طرح کے حالات میں اس مقصد سے غفلت کا شکار نہ ہونے دیں اپنے آپ اور یہی وہ غفلت ہے جس کے نتیجے میں انسان اس دنیوی زندگی میں گرچہ بہت کچھ سرخرو ہو جاتا ہے دنیوی اسباب اور وسائل سے فائدہ اٹھا لیتا ہے کہیں اسے دنیوی زندگی کی ظاہری آشائش مل جاتی ہے اور کہیں وہ اس دنیا کے اندر بہت زیادہ شہرت پا لیتا ہے کہیں اس کا نام و نشان زیادہ اونچا بن جاتا ہے مختلف جو دنیوی مقاصد ہو سکتے ہیں یا دنیوی زندگی میں جو انسانی سوچ کے مطابق اس کے لیے فائدے مند ہو سکتے ہیں یا مصلحتوں کا حصہ بن سکتے ہیں وہ اسے انسان حاصل کر لیتا ہے لیکن یاد رکھیں کہ یہ دنیوی زندگی اصل نہیں ہے میرے بھائیوں ہماری اور آپ کی زندگی کا جو اصل ہدف ہے مقصد ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے مستقبل بعید کو آخری زندگی کو جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت آخرت وغیرہ ناموں سے یاد کیا ہے ہم اس میں اپنے آپ کو کامیاب و کامران کر لیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا پا کر اس کی مغفرت کا پروانہ حاصل کر کے اپنے آپ کو جنت کا مستحق بنا لیں اور اپنے آپ کو جہنم سے آزاد کرنے میں کامیاب ہو جائیں یہ سب سے اہم اور بنیادی ہدف قرآن کریم اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مسئلے کو بار بار سمجھایا ہے اس لیے بار بار سمجھایا ہے کہ ہم بار بار بھول جاتے ہیں بار بار غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں
बार बार शैतान के बहकावे में आ जाते हैं, बार बार दुनिया की रंगीनियों में खो जाते हैं, बार बार मुख्तलिफ अंदाज के नारों पर अपनी आवाज़ें, नारों की आवाज़ों पर अपने कान धर लेते हैं और कहीं ना कहीं बहक जाते हैं। मेरे भाइयों, ये दुनियावी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है, इस माने में कि बहुत ज़्यादा रंगीन है, बहुत ज़्यादा हरी भरी है, बहुत ज़्यादा निगाहों को खींचने वाली है, बहुत ज़्यादा दिलों को मायल करने वाली है, इसलिए इंसान गफलत का शिकार हो जाता है। हमारे और हमें और आपको हमेशा हर पल इस मकसद पर गौर करते रहना है, इसे ज़िंदा रखना है, ताबिंदा रखना है कि हमारा वजूद किस लिए हुआ है, हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है। ज़िंदगी का एक सफ़ा पलटता है तो हमें फिक्रमंद और ज़्यादा हो जाना चाहिए कि पता नहीं अब अगला सफ़ा भी हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा। मेरे भाइयों, ये हमारी और आपकी ज़िंदगी का बुनियादी हदफ होना चाहिए। हम अगर अपनी किताब कुरान करीम, अल्लाह तबारक व तआला की किताब, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और हजरत सहाबे किराम, ताबीन, तबे ताबीन और उनके नक्शे कदम पर चलने वाले खैरुल कुरून के बाद के अइम्मा उलमा और आज तक उनकी सीरत का मुताला करें तो ये बात हमारे सामने आएगी कि हमारे असलाफ ने हमेशा इस दुनियावी ज़िंदगी को एक महज सबब और वसीला समझा है, इसे कभी गरज व गायत नहीं समझा, इसे कभी हदफ और मकसद नहीं समझा, इसे अपनी आखिरी मंजिल नहीं बनाया, बल्कि इसे महज सबब और जरिया समझा। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, अल्लाह के कलाम की आयात में बेशुमार बातें मौजूद हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में इस सिलसिले की बहुत सारी बातें मौजूद हैं। मैं इस मौके पर अपने आप को नसीहत करने के लिए और आप तक ये पैगाम अल्लाह के कलाम की आयात का और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस का पहुँचाने के लिए अर्ज करना चाहता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको अपनी ज़िंदगी का जायज़ा लेने की तौफीक अता फरमाए, हमें अपनी ज़िंदगियों का, अपने किए का, करतूत का, अपने आमाल का, मेरे भाइयों, मुहासबा करने की तौफीक अता फरमाए, जायज़ा लेने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला के हुकूक के सिलसिले में, बंदगान के हुकूक के सिलसिले में, अपनी ज़ाती ज़िम्मेदारियों के सिलसिले में अपने अकायद, अपने इबादात, अपने मुआमलात, अपने अखलाक, अपने सलूक, अपने कारोबार में लें वगैरह, ज़िंदगी के तमाम तर गोशों में अपना जायज़ा लें और देखें कि इस हदफ पर हम कितना चल रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में फरमाता है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व इन्नमा तुवफ़ौन उजूरकुम यौमल क़ियामा फमन ज़ुहज़िहा 'अनिल नारि वउदख़िलल जन्नता फ़क़द फ़ाज़ वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल ग़ुरूर। आयत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने जिंदगी से पहले वाला जो पीरियड गुजरा है, आदम का पीरियड, जब वजूद से पहले वाला मरहला, उसके बाद वजूद का मरहला, और उसके बाद दोबारा फिर मौत आ जाएगी उसका मरहला, और उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला के सामने पेशी होगी, हिसाब व किताब होगा, जन्नत व जहन्नम के फैसले होंगे। इन तमाम बातों को अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने अपने कलाम की इस जामे आयत करीमा में बयान फरमा दिया है। अल्लाह फरमाता, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, तुम में से हर शख्स को मौत का मजा चखना है, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। मौत का मजा चखना है, इसका मतलब यह है कि अभी जिंदगी है, और जब जिंदगी है, इसका मतलब यह है कि जिंदगी आदम के बाद मिली है, आदम के बाद मिली है, पहले आदम था, उसके बाद जिंदगी मिली है। अल्लाह फरमाता है, अब इसके बाद तुम में से हर एक को मर जाना है, हर एक को मौत के घाट उतर जाना है। وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, और मरने के बाद तुम्हारा हिसाब व किताब होगा, दोबारा उठाया जाएगा, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें अपने किए का अच्छा बुरा जो भी तुमने किया होगा पूरा पूरा बदला अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें दे देगा। उसके बाद अल्लाह फरमाता है, فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ, जिसे जहन्नम से बचा लिया जाए, जिसे जहन्नम से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया, फ़कद फाज, यकीनन वो कामयाब हो गया। वमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, ये दुनियावी जिंदगी जिसमें तुम जिंदगी गुजार रहे हो, जिसे तुम गुजर रहे हो, ये तो महज धोखे का सामान है, ये तुम्हें धोखे में ना डाल दे, ये तुम्हें बहका ना दे, ये तुम्हें वरगला ना दे, ये तुम्हें अपना गिरविदा ना बना ले, ये तुम्हें अपने दामे फरेब में फंसा ना ले, ये तुम्हें अपने कांटों में उलझा ना ले कि तुम आखिरत को फरामोश कर जाओ। याद रखो, ये दुनियावी जिंदगी कामयाबी की जिंदगी नहीं है, ये दुनियावी जिंदगी पा लेना, इसमें यहां की मसलहतों को हासिल कर लेना, ये कामयाबी नहीं है, बल्कि ये दरअसल धोखे का सामान है। इसमें अपने आप को बचा करके ऐसे अल्लाह तबारक व तआला से मुलाकात करो कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें जहन्नम से आजाद कर दे, जन्नत में दाखिल कर दे। ये असल कामयाबी है जो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कलाम में इरशाद फरमाया है। मेरे भाइयों, आप याद रखें, एक मुआज़ने की एक हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसी मौके
मौके पर कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है जिसे जन्नत में दाखिल कर दी, जिसे जहन्नम से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया, फकत फाज, वो कामयाब है। ये कामयाबी का मेयार है अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ, ये कामयाबी का की कसौटी है, कामयाबी का पैमाना और तराजू है अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ। दुनियावी जिंदगी में जो कुछ भी मिले ना मिले, ये कोई कामयाबी नाकामी का मेयार नहीं है। असल कामयाबी ये है कि इंसान जहन्नम से नजात पाले और जन्नत में दाखिल हो जाए, ये फौज है, ये फलाह है, ये कामयाबी है, ये कामरानी है, यही मेरे भाइयों सबसे बड़ी कामयाबी है। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायत, आपकी हदीस सही मुस्लिम में इमाम मुस्लिम नकल फरमाया है। मेरे भाइयों रिवायत बड़ी अजीम शान है और बिल्कुल बहुत ही नुक्ते पर है। अल्लाह के नबी सल्लम ने इस दुनियावी जिंदगी की नेमतों का, यहाँ के मालो दौलत का, यहाँ के असबाब का, यहाँ की शोहरत का, यहाँ की लज्जतों का, यहाँ की शहवतों का मुआजना अल्लाह तबारक व तआला ने आखिरत में मिलने वाली जन्नत की थोड़ी सी छोटी सी नेमत से फरमाया है। अंदाजा लगाओ कि यहाँ की सारी नेमतें और जन्नत की मामूली सी नेमत भी कितनी बड़ी चीज है। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, युता बि अनअमि अहलि दुनिया मिन अहलि नार। अल्लाह के नबी, खुलासा उसका यह है, तर्जमा उसका माना यह है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि दुनिया कयामत के दिन दुनिया के सबसे ज्यादा नेमतों में पलने वाले शख्स को लाया जाएगा। अनअमु अहलि दुनिया, नेमतों में पलने वाला नहीं बल्कि सारी दुनिया में सबसे ज्यादा नेमतों में जो पलने वाला आदमी है, जिसके पास जमीन जायदाद अंबार असबाब वसाइल हशम खदम सारी चीजें मौजूद होंगी, जो सबसे ज्यादा नेमतों में पलने वाला हो। आप अब जायजा लेकर के दुनिया के बड़े से बड़े बादशाह को जहन में ले आए, दुनिया की बड़ी से बड़ी सल्तनत को अपनी निगाहों में ले आए और अंदाजा लगाने के लिए सोचें कि दुनिया का सबसे ज्यादा नेमतों वाला आदमी कौन सा हो सकता है। अल्लाह के नबी सल्लम उसकी मिसाल दे रहे हैं ताकि उसके नीचे जितने भी लोग नेमतों के एतबार से उसके कम से कम हो और कम हो और कम हो या मामूली नेमतें पाने वाला भी हो, इन सब को समझने में आसानी हो। सबसे ज्यादा नेमतों वाला शख्स कयामत के दिन लाया जाएगा, मिन अहली नार, लेकिन वो जहन्नमियों में से होगा। दुनिया का सबसे बड़ा नेमतों में पलने वाला आदमी, लेकिन वो जन्नत जहन्नमियों में से होगा। ऐसे शख्स को अल्लाह तबारक व तआला बुलवाएगा, उसे हाजिर करेगा, लाया जाएगा उसे। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला उससे पूछेगा, ये बता बंदे तो दुनिया में था, तेरे पास इतनी सारी नेमतें थी, तेरे पास कोई कमी नहीं थी, बल्कि तो सबसे ज्यादा दौलतमंद था। उसके बाद अल्लाह के नबी फरमाते हैं, फयुसबगु फिन्नारि सबगतन, उसे एक डुबकी जहन्नम की आग में डलवाया जाएगा, उसे जहन्नम के अंदर एक डुबकी लगा करके बाहर निकाला जाएगा। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला उससे पूछेगा, या अब्दी हल मर्रा बिका नईमुन कत्तु, हल जाअका खैरुन कत्तु, ये बता बंदे दुनिया का सबसे बड़ा दौलतमंद और नेमतों में पलने वाला आदमी था, अब जहन्नम में डुबकी लगा करके तुझे निकाला गया है, डुबो करके निकाला गया है, ये बता कि आज तक तूने कोई भलाई देखी है, आज तक किसी नेमत से तेरा गुजर भी हुआ है। वो कहेगा, या ला या रब्बी, अल्लाह मैंने आज तक कोई नेमत देखी नहीं, कोई भलाई देखी नहीं है, किसी नेमत से मेरा गुजर भी नहीं हुआ है। एक डुबकी जहन्नम की, दुनिया के सबसे बड़े नेमत वाले इंसान को मेरे भाइयों उसकी सारी नेमतें भुलवा देगी, उसे जिंदगी की सारी नेमतें एक डुबकी से भूल जाएंगी, फरामोश कर देगा, उसे याद नहीं रहेगा। मेरे भाइयों नेमतें तो नहीं है लेकिन नेमतों की याद भी खत्म हो जाएगी। वो कहेगा, अल्लाह आज तक कोई भलाई मैंने देखी नहीं, कोई नेमत देखी नहीं, कोई राहत, कोई सुकून, कोई अमन, कोई इत्मीनान मैंने आज तक कोई देखा ही नहीं। अल्लाह अकबर। उसके बाद अल्लाह के नबी फरमाते हैं, वयुता भी अल्लाह के भी अशद नासी बुक्सन फिर दुनिया में नहरिल ना में नहरिल जन्ना, दूसरा शख्स उसे लाया जाएगा जो दुनिया का सबसे ज्यादा गरीब आदमी होगा, फकीर आदमी होगा, मशक्कत से जिंदगी गुजारता होगा, फाका करता होगा, एक वक्त खाता होगा, एक वक्त नहीं खाता होगा, कई कई सुबह शाम फाके करता होगा। अशद नासी बुक्सन फिर दुनिया मिन अहलिल जन्ना, एक ऐसे शख्स को लाया जाएगा उसकी यह हालत होगी,
टुकड़ियों पर पलने वाला होगा। एक रोटी का टुकड़ा उसे कभी मैसर आता होगा, कभी नहीं आता होगा, लेकिन मिन अहलिल जन्नत, वो जन्नतियों में से होगा। ऐसे शख्स को लाया जाएगा, उसे जन्नत के अंदर एक डुबकी लगा करके बाहर निकाला जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला उससे पूछेगा, हल मर्रा बिका शिद्दतुन कत्तु, हल रायता बुसन कत्तु, ए अल्लाह के बंदे ये बता, दुनिया में बड़ी तकलीफें झेल करके आया है, बड़ी मशक्कतें उठा करके आया है, तुझे तो रोटी के टुकड़े भी मैसर नहीं आते थे, फाके करता था, बच्चे बिलबिलाते थे, ये हालत तेरी थी, लेकिन अब तुझे जन्नत में एक डुबकी लगा करके बाहर निकाला गया है। ये बता, तूने आज तक कोई तकलीफ देखी है? कोई फकीरी का गुजर हुआ है? कभी मोहताजगी का चेहरा देखा है? कभी कोई तकलीफ उठाई है तो बता। बंदा कहेगा, वो अल्लाह का बंदा कहेगा, या रब्बी मा रायतु शिद्दतन कत्तु वला मर्रा बी अबुसुन कत्तु, ए अल्लाह तबारक व तआला, आज तक कभी जिंदगी में मैंने कोई तकलीफ नहीं उठाई है, कोई फकीरी नहीं देखी है, कोई फाका नहीं देखा है, कोई तकलीफ नहीं देखी है। ये मुआजना है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से जन्नत और जहन्नम की नेमतों का, जन्नत की नेमतों का और जहन्नम की शिद्दत का अंदाजा लगाओ और याद करो अल्लाह के नबी। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है, इस आयत करीमा पर गौर करो, कामयाबी क्या है? फमन ज़ुहज़िहा अनिन नारी व उदखिलल जन्नत फकद फाज, जिसे जहन्नम से बचा लिया गया, जिसे बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया, फकद फाज, यकीनन वो कामयाब हो गया। हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, ये दुनियावी जिंदगी जिससे तुम गुजर रहे हो ये तो धोखे का सामान है, बहकाने का काम है, बरगलाने का काम है, और जन्नत के दाखले की नेमत और जहन्नम से बचने की नेमत जो असल कामयाबी है उसे धोखे में डालने वाली है ये दुनिया। ये धोखे वाली दुनिया से अपने आप को चौकन्ना रखना, अलर्ट रखना मेरे भाइयों। साल का जब आखिरी महीना आता है और आखिरी अय्याम चलते रहते हैं तो हम तब धीरे धीरे आमतौर पर सब भूल करके हम साल के इख्तिताम और नए साल के आने के बारे में सोचने लगते हैं। सोचते हैं कि एक साल गुजर गया, अगला साल आ रहा है। बहुत सारे लोग नए आने वाले साल की मुबारकबादियां देना शुरू कर देते हैं। ये जो साल के इख्तिताम का जश्न, साल के आने का जश्न, ये जो सिलसिला चल रहा है, इसका इस्लाम से अल्लाह तबारक व तआला के दीन से कोई ताल्लुक नहीं है। ये दिन मनाना, डे मनाना, और इतने सारे डे हो गए, वो डे ना बचे, डेज हो गए, साल का चंद, साल के चंद ही दिन बचे होंगे मेरे भाइयों, जिसमें कुछ मनाया ना जाता हो या हम ना जानते हो कि उसमें क्या क्या मनाया जाता है, वरना आजकल मनाए जाने का रवाज बड़ा चल रहा है। ये दिन फला दिन फला दिन, साल का आखिरी दिन, साल का पहला, महीने का पहला दिन, महीने का आखिरी दिन, ये दिन पैदाइश का दिन, मौत का दिन, शादी का दिन, फलक वगैरह दुनिया भर के मनाए जाते हैं। क्या मुसलमान इसीलिए आया है कि वो दुनिया के गुमराहों को देख देख करके, उनकी नक्कालियां करके, अहले किताब की रवश पर चल करके, यहूद नसारा की नक्काली करके मेरे भाइयों, वो यही सब जश्न मनाने पर अपनी कामयाबी समझे? बच्चों के पैदाइश पर बर्थडे मनाना मुसलमानों के, आज भी मुसलमानों के समाज का हिस्सा है। बड़े बड़े दीनदारों के घरों में भी शिकायतें मिलती हैं कि उनके यहां भी बच्चों के पैदाइश पर बर्थडे मनाया जाता है, और बच्चों की शादियां जो हुई हैं या उन बूढ़ों की शादियां जो हुई हैं, ऐसे वाकयात भी है मेरे भाइयों कि आज भी उसकी उम्र 50 साल की है, 60 साल की है, लेकिन एनिवर्सरी आज अपने पोतों और नवासों के सामने भी मनाया जा रहा है। ऐसी अजीबोगरीब सूरत हाल है मुस्लिम समाज की, मुस्लिम सोसाइटी की। मेरे भाइयों, ये दिसंबर का आखिरी महीना चल रहा है और आखिरी हफ्ते के अंदर तकरीबन हम दाखिल हो चुके हैं। इस मौके पर हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी क्या है? अगर वाकई कुछ करना चाहते हैं हम, अगर हमें कुछ करना चाहिए तो हमें क्या करना चाहिए? हमें करना ये चाहिए, ये जो साल गुजरा है इसके 24 घंटे के दिन कई गुजर चुके हैं, महीने गुजरे हैं, हफ्ते गुजरे हैं, घंटे मिनट सेकंड गुजरे हैं, अगर कुछ करना चाहते हो इस साल के अख्तिताम पर, बहुत कुछ जो किया जाता है उसके बदले, तो करना है तो हमें यह करना है कि जरा जायजा लेकर के देखें कि साल जो गुजरा है, जो आने वाला साल है जिसका हम मेरे भाइयों इस्तकबाल करने जा रहे हैं, उसकी खुशियां भी मनाई जा रही हैं और उस पर मुबारकबादियां भी तो दी गई हैं और फिर दी जाएंगी। सवाल यह पैदा होता है कि जो मुबारकबादी पिछले साल, इस साल जो खत्म हो रहा है, इसके आगाज पर मुबारकबादी दी गई थी, ये नया साल मुबारक हो, नया साल मुबारक हो 22 वाला, जरा चेक तो करके देखो मुबारक हुआ भी कि नहीं हुआ, ये मुबारक रहा भी कि नहीं रहा, जायजा कम से कम ले लो, और अगर मुबारक रहा हो तब
सोचों की मुबारक रहा और उसके बाद अगले साल की मुबारकबादियां देना। हमारा काम ये नहीं मेरे भाइयों कि ये रस्में, ये रिवायतें, ये तौर तरीके, ये मुशाहबत, ये गैरों की मुशाबहतें अख्तियार करके हम ये सारे काम करें। हमारा काम है मुहासबा करना, हमारा काम है जायजा लेना। हमें मरना है, मरने के बाद अल्लाह के सामने पेश होना है। अल्लाह के सामने जन्नत और जहन्नम हिसाब और किताब होगा, जन्नत और जहन्नम के फैसले होंगे। इसलिए हमारी जिम्मेदारी क्या है? हमारी जिम्मेदारी है वत्तकु यौमन तुरजऊन फीही इलल्लाह ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون। दिन की बात करते हैं, साल का पहला दिन, आखिरी दिन, फला दिन फला दिन, ये दिन आखिरत का दिन क्या है? आखिरत का दिन जिसको अल यौमुल आखिर कहा जाता है। ये मेरे भाइयों अल्लाह फरमाता वत्तकु यौमन, उस दिन को भी याद करो। बहुत दिन याद रखते हो सालाना महाना, उस दिन को याद करो, उस दिन से डरो, उस दिन का तकवा अख्तियार करो। डरो जरा, कांपो सोच करके। तुरजऊन फीही इलल्लाह, जिस दिन तुम पलट करके अल्लाह तबारक तआला की तरफ जाओगे, लौटाए जाओगे, ये सब कुछ खत्म हो जाएगा, ये दुनिया का नक्शा बदल जाएगा। तुरजऊन फीही इलल्लाह, तुम सब पलटाए जाओगे अल्लाह तबारक तआला की तरफ। थुम्मा तुवफ्फा कुल्लु नफ्सिम मा कसबत, और फिर हर नफ्स को उसके किए का पूरा पूरा बदला दे दिया जाएगा, पूरा पूरा बदला। जर्रे का भी हिसाब होगा, जर्रे का, जिसे हम डिफाइन नहीं कर सकते, जिसे हम काउंट में नहीं ला सकते, जिसे हम पकड़ नहीं सकते, उस जर्रे का भी हिसाब अल्लाह तबारक व तआला लेगा। मेरे भाइयों ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون, कोई जुल्म नहीं होगा, कोई नाइंसाफी और ज्यादती नहीं होगी। आदल का तराजू होगा, आदल का पैमाना होगा, फैसला आदल और अल्लाह तबारक व तआला के फजल के बीच में होगा। जुल्म का कोई शायबा, जुल्म का कोई निशान नहीं होगा। मेरे भाइयों तो उस दिन को भी याद करने की जरूरत है, उस दिन में क्या होगा उसे भी याद करने की जरूरत है, अल्लाह के सामने पेशी होगी। मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों, उस दिन को याद करो जिस दिन कोई कदम अल्लाह के सामने से हट नहीं सकेगा, जब तक कि अल्लाह के सवालों का जवाब ना दे दे। मुतमईन करने वाला जवाब, कामयाबी का जवाब, कामरानी का जवाब जब तक ना दे दे कोई नफ्स, कोई जात अल्लाह के सामने से हटने और टलने की जरूरत नहीं कर सकेगी। मेरे भाइयों उस दिन को कब याद करेंगे, कब याद करेंगे, वो दिन कब याद किया जाएगा? उस दिन को हर पल याद करना है, हर लम्हा याद करना है, हर दिन, हर घंटे, मिनट, सेकंड याद रखना है। याद करना नहीं है, याद रखना है, हर पल याद रहना चाहिए। कोई गुनाह का काम करने का टाइम आ जाए, सामने आ जाए, नफ्से अम्मारा बिस्सू, गुनाह करने वाली तबीयत आमादा हो जाए, हमको आपको ललकारे, आमादा करे, ये बड़ी अच्छी चीज है, ये फायदे की चीज है, चलो ये गुनाह का काम कर लो, दलदल लज्जत हासिल होगी, फायदा हासिल होगा। वत्तकु यौमन तुरजऊन फीही इलल्लाह, उस वक्त भी याद करना है, हर वक्त याद करना है, जब जब कुछ करना हो तो याद करो, और कर चुके हो तो याद करके याद करो कि ये गुनाह का काम किया है, ये मासियत का काम किया है, ये नाराजगी का काम किया है, ये जुल्म है, ये ज्यादती है, अनारकी, हमने जो भी काम किया है उसे याद करो कि कल ये सारे गुनाह हमारी आंखों के सामने हाजिर होंगे। यौम तजिदु कुल्लु नफ्सिन मा अमिलत मिन खैरिन मुहदरा वमा अमिलत मिन सु तवद्दु लौ अन्ना बैनहा वबैनहु अमदन बईदा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है उस दिन को याद करो जिस दिन तुम, अल्लाह अकबर, मंदिर देखो, अल्लाह फरमाता है, अल्लाह फरमाता है, अल्लाह से ज्यादा मेहरबान कौन हो सकता है? अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को अदाब नहीं देना चाहता, अल्लाह ताला अपने बंदों को अदाब नहीं देना चाहता, अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को नेमतों में रखना चाहता है, ये उसका एहसान है, उसका करम है। अल्लाह फरमाता है उस दिन को याद करो जिस दिन हर नफ्स को अपने किए का, अपने करतूत का मंजर उसकी आंखों के सामने दिखाई देगा। तजीदु कुल्लु नफ्सिम मा अमिलत मिन खैर, जो भी भलाई का काम किया होगा अपनी आंखों के सामने हाजिर देखेगा। वमा अमिलत मिन सु, और जब बुराई का, गुनाह का काम किया होगा, तवद्दु लौ अन्न बैनहा वबैनहु अमदन बईदा, बुराई का काम किया होगा वो भी अपनी आंखों के सामने देखेगा और घबराएगा, और इंसान चाहेगा काश मेरे बीच में और इस गुनाह के बीच में एक लंबा फासला हो जाता, मुद्दतों का फासला हो जाता, इससे मेरा सामना ना होता, इस पर मेरा हिसाब किताब ना लिया जाता। मेरे भाई उस दिन को कब याद करेंगे? ये दिन, वो दिन तो बहुत याद किए जाते हैं, मेरे भाइयों ये दिन याद करने का दिन है, याद रखने का दिन है, हर पल
इंसान कोई काम करे तो अल्लाह को अल्लाह से डरे, अल्लाह के मुहासबे का खौफ करे, अल्लाह तबारक व तआला की गिरफ्त का खौफ करे, अल्लाह तबारक व तआला के वो संग दिल फरिश्ते जो मुकर्रर होंगे जहन्नम के, मेरे भाइयों जहन्नम के ऊपर उनका सामना करना होगा, उसका हमें मेरे भाइयों इस्तेहजार करने की जरूरत है मेरे भाई। तो बहरहाल अगर हमें कुछ करना है तो हमें यह करना है कि अपने नफ्स का जायजा लें, अपने गिरेबान में झांक करके देखें, अपने किरदार का जायजा लें, यह सबसे बड़ा काम है। कुरान करीम की आयतें, एक दो आयतें, तीन आयतें पढ़ी गई, आयतें बहुत सारी हैं, बहुत सारी हदीसें, लेकिन महज नसीहत के लिए, इबरत के लिए अल्लाह के कलाम की एक दो आयतें भी हमारे लिए काफी है, नबी अलैहिस्सलाम का एक फरमान भी हमारे लिए काफी है, उम्मत के सलफ की जिंदगियों के एक दो नमूने भी हमारे लिए काफी। अगर हम वाकई नसीहत हासिल करना चाहें तो, और न हासिल करना चाहें न तब्दीली करना चाहे, और अगर अपनी जिंदगी में कोई काया पलट न लाना चाहे, तो फिर दफ्तर का दफ्तर भी ना काफी है। जिंदगी मेरे भाइयों बरसों नसीहत की जाए, इंसान अगर उस पर इबरत न हासिल करे, नसीहत न ले, तो फिर ये पूरा का पूरा सरमाया जाए हो जाएगा, इंसान फायदा नहीं उठा सकेगा। तो कहने का मतलब ये, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدٍ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ। اللہ فرماتا ہے اے ایمان والو کیا کرو, اتقوا اللہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان والو اللہ تبارک و تعالی سے ڈرو, وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدٍ, ہر نفس کو چاہیے کہ وہ غور کر لے, سوچ لے, فکر کر لے, مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ, کہ کل قیامت کے دن کے لیے اس نے کیا بھیجا ہے, کون سے اعمال, کون سے عقائد, کون سے عبادات, کون سے معاملات, کون سے حسنات, कौन से खैर के काम, भलाई के काम उसने किया है, और कौन सा शर, मासियत, तुमरही, और कौन कौन से जराइम उसने का इर्तिकाब किया है, कल क़यामत के लिए उसने क्या भेजा है, मा कद्दमत लिगद, जो कुछ उसने कल के लिए भेजा, गौर करना चाहिए हर नफ्स को, मुझको सबसे पहले, आपको, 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 सबको चाहिए, मर्द को चाहिए, औरत को चाहिए, सबको चाहिए कि गौर करे कि कल क़यामत के लिए उसने क्या भेजा है। लिगद कल कहा, कल ये अक्रब शय, सबसे नजदीक चीज जो होती है वो कल होती है, इंसान सबसे नजदीकी अगर कोई वादा करता है तो कल का वादा करता है, आज नहीं तो बस कल। मेरे भाइयों क़यामत को अल्लाह तबारक व तआला ने कल कहा ताकि तुम हम उसको कल की तरह से बिल्कुल करीब समझे, आज के बाद कोई मौका नहीं है, आज ही मौका है बस, उसके बाद कल क़यामत, ये बताने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया मेरे भाइयों लिहद कल के लिए उसने क्या भेजा, मा कद्दमत लिहद वत्तकुल्लाह, और अल्लाह से डरो, दूसरी मरतबा अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, छोटी सी आयत में दो मरतबा ईमान वालों को मुखातब करके अल्लाह ने दो मरतबा फरमाया इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, अल्लाह का तक्वा अख्तियार करो। मेरे भाइयों हर पल, हर लम्हा, हर सेकंड, हर मिनट हमारे, हमारी जिंदगी का ये उसूल, उसूल और दस्तूर बन जाना चाहिए कि हम गौर करें कि कल क़यामत के लिए हमने क्या भेजा है। वत्तकुल्लाह इन्नल्लाहा खबीरुम बिमा तअमलून, अल्लाह से डरो, यकीन अल्लाह तबारक व तआला खूब जानता है जो कुछ तुम करते हो, तुम्हारे आमाल की खबर है, तुम्हारे करतूत की खबर है, तुम्हारे जाहिर की खबर है, तुम्हारे पोशीदा की खबर है, तुम्हारे अलानिया की खबर है, तुम्हारे राजों की खबर, तुम्हारे भेजों की खबर है, अल्लाह तबारक व तआला खूब जानता है। मेरे भाई इसमें सबक है, पैगाम है हमारे लिए, पैगाम है, अल्लाह तबारक व तआला ने समझा दिया, डरा दिया, तुम्हें चौकन्ना रहना चाहिए। वल्लज़ीना इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन औ ज़लमू अन्फुसहुम ज़करुल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है उन लोगों को समझो, उन लोगों को जरा गौर करके देखो, उन लोगों की जिंदगियों से इबरत और नसीहत हासिल करो, उनकी शान क्या है, जरा तुम भी उससे इबरत और नसीहत हासिल करो। वल्लज़ीना इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन, वो लोग कि जब उनसे कोई फहाशी का काम हो जाता है, कोई बेहयाई का काम हो जाता है, कोई गुनाह का, कोई मासियत का काम हो जाता है, औ ज़लमू अन्फुसहुम, या अपने आप पर जुल्म करते हैं, किसी भी छोटे बड़े गुनाह को जुल्म कहा जाता है, क्योंकि जुल्म की सजा, उसका खमियाजा, उसका अंजाम इंसान को भुगतना पड़ेगा। अल्लाह फरमाता है औ ज़लमू अन्फुसहुम, या अपने आप पर जुल्म करते हैं, कोई फहाशी बेहयाई का काम करते हैं, या कोई जुल्म कर लेते हैं अपनी जात के ऊपर, तो उनका किरदार क्या होता है, ज़करुल्लाह, अल्लाह को उसी वक्त याद करते हैं, ज़करुल्लाह, अल्लाह को फौरन याद करते हैं, फस्तग़फिरू लिज़ुनूबिहिम, और अल्लाह तबारक व तआला को याद करके अपने उन्हीं गुनाहों से, गुनाहों की अल्लाह तबारक व तआला से बख्शिश का सवाल करते हैं, ज़करुल्लाह, अल्लाह को याद करते हैं, फस्तग़फिरू लिज़ुनूबिहिम, और अपने गुनाहों की मगफिरत मांगते, बख्शिश का सवाल करते हैं, वमन यग़फिरु ज़ुनूबा इल्लल्लाह, भला अल्लाह तबारक व तआला के सिवा गुनाहों को माफ करने वाला कौन है।
गुनाहों को माफ करने वाला कौन है? लेकिन ये शायद ये हमारा दस्तूर नहीं बनना जब बन जाना चाहिए। गुनाह करते रहे, अल्लाह को याद करते रहे, मगफिरत का सवाल करते रहे। गुनाह हो तो फौरन अल्लाह को याद करे, सवाल करे, लेकिन मगफिरत का सवाल करे। लेकिन ये शेवा वतीरा नहीं बन जाना चाहिए। अल्लाह आगे फरमाता वलम यूसिरू अला मा फअलू हुम यालमून, और जो कुछ भी उन्होंने गुनाह का काम किया हुआ है, जो कुछ भी गुनाह के काम उनसे सरजद हो जाते हैं, उस पर इसरार नहीं करते हैं। यानी बार बार वही गुनाह का काम करना, बार बार गुनाहों का इर्तिकाब करना, ये काम नहीं करते। वो हम यालमून, जबकि वो जानते, यानी जानबूझ करके ये जुर्म है, ये गुनाह है, ये मासियत है, इसकी सजा अल्लाह तबारक व तआला का गजब है, इसकी सजा जहन्नम है, इसकी सजा जन्नत से महरूमी हो सकती है, जानने के बावजूद भी कि मासियत है, गुनाह का काम है। वलम युसिरु अला मा फअलू हुम यालमून, ये लोग गुनाह का काम बार बार नहीं करते, बल्कि अपने आप को बचाते हैं, अपने आप को बचाते हैं। विकाया तकवा, यानी बचाव करना, और इस्तिग़फ़ार, जब इंसान से गुनाह हो जाए तो गुनाह होने के बाद अल्लाह तबारक व तआला से ऊपर पर्दा डालने का और उस पर गिरफ्त ना करने का सवाल करना, इसे मग़फ़िरत कहा जाता है। और माफी कहते हैं अल्लाह से इस बात का सवाल करना कि अल्लाह दरगुजर कर दे, पर्दा न डाले, दिखाई भी दे गुनाह, तो उस पर अल्लाह तबारक व तआला मुआखजा न करे, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला दरगुजर फरमा दे। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, मेरे भाइयों, अल कैसु मन दाना नफ्सहु व आमिल लिमा बाद अल मौत, समझदार आदमी, अकलमंद आदमी, ज़हीन व फतीन आदमी वो है, जीनियस आदमी, टैलेंट आदमी वो है। आज दुनिया में टैलेंट का मेयार, जीनियस होने का मेयार, ज़हीन फतीन अकलमंद ताना होने का मेयार तो दुनिया बन चुका है। जिसके पास जितनी ज्यादा दुनिया है उतना ज्यादा टैलेंट है उसके पास, जिसके पास दौलत ज्यादा है, जिसके पास माल ज्यादा है, जिसके पास ओहदे और मनासिब ज्यादा है, जिसका समाजी मकाम और नाम ज्यादा है, वो ज़हीन है, वो फतीन है। और ये उसकी जहानत के नतीजे में है, वो इतना जहीन है कि उसने हासिल किया, इतना फतीन है कि इतना हासिल किया, इतना अकलमंद है कि इतना दौलत बन गया। जो लोग दौलतमंद नहीं है, जो हकीर, जो मामूली है, जो जिनके पास खाने पीने, रहने बसने की भी जरूरी वसाइल मौजूद नहीं है, इसलिए नहीं है कि वो नादान है, वो नाकिस है, वो नाअकल है, वो बदअकल है, वो बिल्कुल मेरे भाइयों, बिल्कुल वो मेरे भाइयों अक्ल दानिश से कोरा, ये दुनियावी ज़हनियत है, दुनियावी सोच है। मेरे भाइयों, जब कारून के बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने क्या फरमाया, कारून को इतना खजाना किसने दिया? अल्लाह तबारक व तआला ने दिया, लेकिन वो कहता था अल्लाहु अकबर, वमा उतीतुहु, मुझे ये खजाना जो मिला है ये इसलिए मिला है कि मुझे इतना इल्म है, मेरे पास इतनी सलाहियत है, मेरे पास इतना टैलेंट है कि मैंने इतनी दौलत हासिल कर ली। मेरे भाई, ये भी अजीब गरीब माहौल बन चुका है। कहने का मतलब ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं, अल कैस, अकलमंद कौन है? अल कै मन दाना नफ्सहु, अल्लाह, दाना के माने क्या होते हैं? दाना यदीनों के माने होते हैं हिसाब लेना। अल कैसु मन दाना नफ्सहु, अकलमंद वो है जो अपनी जात का हिसाब ले। दूसरों का हिसाब तो बहुत लेते हैं, दूसरों पर कमेंट बहुत करते हैं, दूसरों की गलतियां बहुत उछालते हैं, दोनों दूसरों में कीड़े बहुत निकालते हैं, दूसरों की गंदगी आंखों के सामने दिखाई देती है, लेकिन निगाह के नीचे अपने नफ्स की गलतियां, गंदगियां और बासी और मुनकरात इंसान नहीं देखना चाहता है। मेरे भाइयों, अजीब और गरीब मसला बन चुका है। हमारी और आपकी जो हालत ज़ार है वो यही है कि दुनिया की गंदगियां दिखाई देती हैं, अपनी जात की गंदगी और पलीत हमें अपना खुद दिखाई नहीं देता। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, अकलमंद वो नहीं है जो दूसरों पर सिर्फ कीड़े निकालने में लगा रहे, अपनी जात का भी जायजा ले। तो मन दाना नफ्सहु, जो अपनी जात का हिसाब ले। अकाउंटेंट बनना है, मुहासबा करने वाला बनना है तो दूसरों का नहीं, अपनी जात के मुहासिब बनो, अपनी जात का हिसाब लो मेरे। वह आमिल अलीमा बादल मौत, और हिसाब लेने के बाद जो समझ में आए, अच्छा बुरा जो कुछ भी है समझ में आएगा हिसाब लेने के बाद। जैसे दूसरों का हिसाब लेने में उनकी गंदगियां दिखाई देती हैं, अपना हिसाब, अपनी जात का हिसाब लेने से अपनी गंदगियां दिखाई देंगी इंसान। वह आमिल अलीमा बादल मौत, और अकलमंद वो है जो मरने के बाद के लिए अमल करे, मरने के बाद के लिए। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी ने फरमाया था ना, उलाइकल अकियास, ऐसे ही लोग अकलमंद हैं, यही लोग दाना हैं, जो मरने के बाद, जो मौत को सबसे ज्यादा याद करते हैं और मरने के बाद वाली जिंदगी के लिए सबसे ज्यादा तैयारियां करते हैं। मेरे भाई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे इस हदीस में क्या फरमाया, वल आजीजू, और आजीज कौन है? अकलमंद तो ये है जो अपना हिसाब ले, आखिरत के लिए अमल करे, उसकी तैयारियां करे, उसके लिए अपने आप को प्रिपेयर करे, यह अकलमंद है, दाना है। और वल आजिज, नाकारा, निकम्मा,
कौन है? अल्लाहु अकबर। अजीब, एक लफ्ज हमारी और आपकी जिंदगी को समझने के लिए काफी। मन अतबा नफ्सहु हवाहा, जो अपने नफ्स को उसकी ख्वाहिशात का गुलाम बना दे। नादान कौन है, निकम्मा कौन है, नाकारा कौन है और बेअक्ल कौन है? अल्लाह के नबी फरमाते हैं, मन अतबा नफ्सहु हवाहा, जो अपने नफ्स को उसकी ख्वाहिशात के ताबे कर दे, जो जी में आए करे, हलाल हराम जायज नाजायज, अल्लाह का गजब उसकी नाराजगी उसकी रजामंदी कोई परवाह नहीं, जो जी में आता है उसे करना है, जो मन में आता है उसे करना है, उसके जी में उसकी चाहत में जो कुछ है वही उसका दीन है। मेरे भाई वह क्या फरमाया आखिर में, आखिरी जुमला, वह तमन्ना अल्लाह की अमानी, और ये करने के बाद अल्लाह से लंबी लंबी तमन्नाएं और आरजुएं लगाए बैठा रहे, अल्लाह से ये मिलेगा, अल्लाह ये देगा, अल्लाह ये देगा, अल्लाह ये देगा, क्यामत के दिन ये मिलेगा। ये झूठी तमन्नाओं से कुछ हासिल होने वाला नहीं है। करना होगा, अपने आप को कंट्रोल में लाना होगा, अपने नफ्स पर काबू करना होगा, जायजा लेना है, मुहासबा करना है तो अपनी जात का जायजा लेना होगा, अपना मुहासबा करना होगा। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनके अगले पिछले सारे गुनाह माफ किए हुए थे, आप भी कहा करते थे, मादरी मा युफालू बी वला बिकुम, मुझे नहीं पता कि मेरे साथ क्या किया जाएगा, तुम्हारे साथ क्या किया जाएगा। हजरत यूसुफ कहते थे, ने कहा था, वमा उबर्रिउ नफ्सी इन्नन नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू इल्ला मा रहिमा रब्बी, मैं अपने आप को बरी नहीं करार देता। अल्लाहु अकबर। इन्नन नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू, इंसानी नफ्स जो है वो बुराई का बहुत ज्यादा हुक्म देती है, सिवाय उसके जिसे अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमतों में जगह दे दे, बस वो बाकी बचता है। मेरे भाइयों, अल्लाह के कलाम की आयतों में आप बहुत सारी आयतें आपको मिलेंगी। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, इन्नल्लज़ीना तक़ौ इज़ा मस्सहुम ताइफ़ुम मिनश शैतान तज़क्करू फ़इज़ा हुम मुबसिरून। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, तक़वा वाले, अल्लाह से डरने वालों का किरदार क्या है? इन्नल्लज़ीना तक़ौ, बेशक जो मुत्तकी है अल्लाह से डरने वाले, इज़ा मस्सहुम ताइफ़ुम मिनश शैतान, जब शैतान का कोई झटका उन्हें लगता है, शैतान कहीं उन्हें वरगला देता है, बहका देता है, गुमराह कर देता है, गुनाह में डाल देता है, नेकियों से रोक देता है, इज़ा मस्सहुम ताइफ़ुम मिनश शैतान, शैतान की तरफ से कोई झटका आता है, मेरे भाई तज़क्करू, तो बेदार हो जाते हैं, होश में आ जाते हैं, चौकन्ना हो जाते हैं, फ़इज़ा हुम मुबसिरून, और उनकी निगाहें खुल जाती हैं, खोल जाती हैं, मुझे कैसे पहली बार शैतान ने वरगला दिया, कैसे गुमराह कर दिया, आज तक तो मैंने काम नहीं किया था, कैसे काम हुआ, इसका मतलब शैतान मेरे पीछे लगा हुआ है, मेरी आकिबत तबाह करने के दर पे। मेरे भाई, बहरहाल कहने का मतलब यह है कि हमें अगर कुछ करना है किसी हिजरी और ईसवी साल पर, हालांकि ये काम साल के अखीर का नहीं है, ये काम हर सेकंड, हर मिनट, हर लम्हे का काम, हमेशा मुहासबा। सलफ कहा करते थे आदमी को अपने किरदार का हिसाब, अपने नफ्स का जायजा ऐसे लेना चाहिए, लेना जरूरी है, जैसे आदमी अपने खयानत करने वाले पार्टनर पर नजर रखता है। शरीकुल खाइन, कोई पार्टनर है खाइन है, अगर नजर नहीं रखेगा तो धोखा दे देगा और उसकी उसकी कोशिश को, उसकी मेहनत को जाये कर देगा, अकारत कर देगा। जैसे आदमी अपने खाइन खयानत करने वाले पार्टनर का मुहासबा करता है, ऐसे ही बल्कि इससे ज्यादा सख्त उसे अपनी जात का मुहासबा करना चाहिए। मेरे भाइयों, अबू बकर सिद्दीक कहा करते थे, जिनको मिंबर से अल्लाह के नबी ने फरमाया था, अबू बकर फिल जन्ना, उमर फिल जन्ना, उस्मान फिल जन्ना, अली फिल जन्ना, इला आखिर العشر, 10 सहाबा का नाम लेकर के अल्लाह के नबी ने फरमाया था, अबू बकर जन्नत में है, उमर जन्नत में, उस्मान जन्नत में, अली जन्नत में, तलहा जुबैर साथ जन्नत में है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि ने फरमाया था, अबू बकर सिद्दीक कहा करते थे, अल्लाह अकबर, सिद्दीक कहा करते थे, किसी परिंदे को अगर किसी दरख्त की शाख पर देखते कि वो उस पर बैठा हुआ है, वहां से उड़ता है, दूसरी शाख पर बैठता है, वहां से फल खाता है, दूसरी शाख से मेवा खाता है, और उसके बाद वो अपनी मर्जी के मुताबिक उड़ जाता है, उसे देखते तो कहते थे, तूबा लका या फैर, तूबा लका या फैर, बशारत है तेरे लिए, खुशखबरी है तेरे लिए परिंदे, تَجْلِسُ عَلَى الشَّجَرِ وَتَأْكُلُ مِنَ الثَّمَرِ وَلَيْسَ عَلَيْكَ حِسَابٌ وَلَا عَذَابٌ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ طَيْرًا وَلَمْ أَكُنْ بَشَرًا। परिंदे
खुशखबरी ही तेरी, बशारत थी तेरे लिए। तू जहां चाहता है जिस शाख पर बैठता है, जहां से जो फल मेवा खाना चाहता है खा लेता है, तो आजाद है। वली साले का हिसाब वाला अजाब, ना तेरा हिसाब होने वाला है क़यामत के दिन, और ना तुझे कोई अजाब मिलने वाला है क़यामत के दिन। काश मैं भी तेरी तरह से परिंदा होता, बशर ना होता, इंसान ना होता कि मेरा हिसाब लिया जाए। इमाम बैहक़ी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब जामी शोबुल ईमान के अंदर यही इसी तरह से मिलते जुलते आसार खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में नकल फरमाई। अबू बकर सिद्दीक से, उमर फारूक आजम से, हजरत अबू अब्दुल्लाह बिन अब्बास से, और हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह, बेशुमार सहाबे किराम से और ताबीन के आसार नकल फरमाए। कोई कहता काश मेरी माँ ने मुझे जना ना होता, पैदा ना किया होता कि मैं अल्लाह के सामने हिसाब किताब के लिए खड़ा किया जाता। क्या जवाब दूंगा अल्लाह के सामने? एक बहार जली जाती है, एक साल गुजर जाता है, गुनाहों और मासी से हमारी जिंदगी भर जाती है। अगला साल आता है, फिर तौबा करके अपने आप को माफ नहीं करवा पाते हैं और बोझ बढ़ जाता है। ये सिलसिला चल रहा है, कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला के सामने क्या हिसाब, कैसे हिसाब किताब देंगे मेरे भाई? तो बड़ा खतरनाक मसला है, बड़ा अजीबोगरीब मसला है। हजरत उमर बिन खत्ताब की सीरत में इमाम इब्न जौज़ी ने और दीगर मुअर्रिखीन ने, सीरत निगारों ने लंबी बहुत तफसील से वाकया लिखा है कि एक मर्तबा ऐसे भी बड़े अल्लाह वाले थे, अल्लाह से अल्लाह तबारक व तआला की किताब और अल्लाह के हुक्म पर ठहर जाने वाले थे। कान वक्काफन इंद किताबिल्लाह, अल्लाह की किताब पर रुक जाने वाले थे, आगे नहीं बढ़ते थे, अल्लाह का खौफ अल्लाह का डर इस कदर कूट कूट करके भरा हुआ था। मेरे भाइयों, खिलाफत जब उनके हाथ में आई, मुसलमानों के खलीफा हुए, दूसरे खलीफा, एक मर्तबा का वाकया लिखा हुआ है तारीख का, उनकी सीरत का वाकया, और मेरे भाइयों मुस्तनद मुअर्रिखीन ने, सीरत निगारों ने अपनी किताबों में लिखा है, किसी शख्स ने आकर के उनसे उस वक्त के अलावा में, जो वक्त उन्होंने रियाया से बातचीत करने के लिए तय कर रखा था, उसके अलावा, उस वक्त के अलावा वक्त में आकर के कोई सवाल जवाब करना शुरू कर दिया, अपने किसी जरूरत का सवाल करना शुरू कर दिया, अपना मुद्दा पेश करने के लिए चला आया, बल्कि खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु नाराज हो गए और कहा जो वक्त में मुतय्यन करता हूं लोगों के लिए उस वक्त में नहीं आते, और जब उसके बाद सारे मुसलमानों की मसलहत के लिए, उनके मसाइल के लिए बैठता हूं तो आना शुरू कर देते हो और मेरे काम में खलल पैदा करना शुरू कर देते हो। और इस कदर नाराज हुए कि नाराजगी में एक दुर्रा उसे मार दिया, एक दुर्रा मार दिया और वो जाने लगा, रोता भी लगता हुआ। फौरन उमर बिन खत्ताब को एहसास हुआ कि मैंने गलती कर दी, मुझसे गलत हो गया, वो गर्चे गलत टाइम पर आया था, लेकिन मेरी जिम्मेदारी है, मुसलमानों का मैं जिम्मेदार हूं, मुझे उसकी जरूरत को, उसके मसाइल को सुनना चाहिए था, मेरी जिम्मेदारी, मैंने बजाय इसके की उसकी बात न सुनी और उसे मारा भी, एक दुर्रा एहसास हुआ, बुलवाया उसे, वो वापस आया, उमर बिन खत्ताब बैठ गए अपने तख्त से नीचे, कुर्सी से नीचे बैठ गए और दुर्रा उसके हाथ में पकड़ाया, कहा इज़रिबनी कमा ज़रबतुक, इख़फ़िकनी कमा ख़फ़क्तुक, जैसे मैंने तुम्हें दुर्रे से मारा था वैसे ही मेरे पीठ पर मार करके बदला ले लो, कल क़यामत के दिन मैं इसका हिसाब नहीं दे सकूंगा। मेरे भाइयों, ऐसे तो न जाने कितने जुल्म हमने सुबह शाम किए होंगे, कब मुहासबा करेंगे, कैसे मुहासबा करेंगे? और अदना की मिसाल है, आला इससे बहुत ज्यादा है, इतनी सी बात के लिए मुसलमानों का खलीफा, उसका मकाम इतना ऊंचा है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ सकता था, लेकिन एहसास, उसने कहा कैसे मार सकता हूं मैं आपको, मैं खलीफा हूं, आप मैं आपको दुर्रे कैसे मार सकता हूं? उन्होंने बार बार इसरार किया, नहीं माना। उमर बिन खत्ताब ने कहा या तो मार कर बदला ले लो या मुझे अल्लाह के लिए माफ फरमा दो। उस शख्स ने कहा कि मैं आपको अल्लाह के लिए और इसलिए माफ करता हूं कि आप बात, आप मुसलमानों के खलीफा है, आपका मकाम ऊंचा, इसलिए माफ कर देता हूं। बन खत्ताब ने फरमाया नहीं, इस तरह से नहीं, मेरा कोई मकाम नहीं है, मेरे मकाम का जिक्र ना करो, अगर मुझे माफ करना है तो अल्लाह के लिए माफ करो बस, और वरना मुझे दुर्रे से मार करके अपना बदला ले लो, कल क़यामत के दिन मैं कैसे इसका हिसाब दे पाऊंगा। और उसके बाद रिवायत में है कि उसके बाद रोते बिलखते हुए घर गए, माफ कर दिया उस आदमी ने अल्लाह वास्ते, उसके बाद घर गए, पूरी रात रोते रहे और रो रो करके दाढ़ी पकड़ करके कहते थे या उमर अनसीता अन कुंत वदी अन फरफाक अल्लाह। लंबी बात है, उसका खुलासा यह है कि रोने लगे और बार बार कहते हैं अल्लाह, ऐ अल्लाह, ऐ उमर, अपने आप को मुखातब करके, ऐ उमर तो भूल गया कि तू हकीर आदमी था, अल्लाह ने तुझे खिलाफत दे करके, मुसलमानों की जिम्मेदारी दे करके बुलंदी अता फरमाई, तू फकीर था, अल्लाह ने तुझे खाने पीने और जरूरियाती जिंदगी का अहल बनाया,
तू मामूली आदमी था, तुझे इज्जत अल्लाह तबारक उतारा ने अता फरमाई, जलील आदमी था, तुझे अल्लाह ने बुलंदी और ऊंचाई अता फरमाई, और तेरी ये हालत है कि तू मुसलमानों का खलीफा है, तेरे पास रियाया का एक आदमी आकर के अपने मसले का सवाल करता है तो तुझे तुझे दुर्रे मार करके भगा देता है, कल क़यामत के दिन तू इसका जवाब कैसे देगा। मेरे भाइयों, ऐसे न जाने कितने वाकयात हैं, हमें सोचने की बात है। अगर ये जन्नती लोग, अगर ये अंबिया अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत उमर, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जिनकी मिसाल आई है, वरना बहुत सारी मिसालें, और ये जन्नती अबू बकर, उमर, उस्मान, अली और दीगर सहाबा, अगर ये अल्लाह के सामने खड़े होने मुआसबे का डर उन्हें सताता था, मेरे भाइयों, तो हमारी और आपकी क्या हैसियत है, हमारी और आपकी क्या जिम्मेदारी बनती है। हमें अपने किरदार का, हमें भी अपने अमल का, हमें भी अपने करतूत का जायजा लेने की जरूरत है। और आखिरी बात यह है कि अगर अपना जायजा लेना चाहते हो तो तीन काम करना पड़ेगा। लोग सोच सकते हैं ना कि मुहासबा करे तो कैसे करे, जायजा ले तो कैसे ले, उसके उसूल क्या है। उसूलों में तीन बातें याद रखना है। सबसे पहली बात, नूरुल हिकमा, अल्लाह तबारक तआला की तरफ से इल्म का नूर। सबसे पहले तो इल्म हासिल करना है ताकि आप हलाल हराम, जायज नाजायज जाने, सही गलत जाने, हक बातिल जाने, रोशनी अंधेरा जाने, क्या कुछ है उसको जाने, यानी इल्म का, हिकमत का नूर आपके पास होना चाहिए। एक बात। दूसरी बात यह है कि हमें यह काम करना है कि अपनी जात के सिलसिले में बदगुमानी करना है। हम अपने जात के बारे में बदगुमानी नहीं करना चाहते, बदगुमानी दूसरों के बारे में करते हैं, अपनी जात के बारे में हुस्ने ज़न, अच्छा गुमान रखते हैं, मैं तो बड़ा अच्छा हूं, गुनहगार वो है, बदअमल वो है। हमें उल्टा करना है, हुस्नुज़्ज़न नहीं बल्कि सूउज़्ज़न बिन्नफ्स, अपनी जात के साथ बदगुमानी करना। जब बदगुमानी करेंगे तब अपना जायजा ले पाएंगे, तब अपने आप को गुनहगार ठहरा पाएंगे, तब जाकर के अपने मुनकरात का हम मुहासबा कर पाएंगे। अगर अपने आप को पारसा समझेंगे, हौसले जन रखेंगे, तब तो कभी अपने आप को गुनहगार मानने के लिए तैयार नहीं होंगे। तो बदगुमानी अपनी जात के साथ, हुस्ने जन मुसलमानों के साथ, ये तरीका होना चाहिए। और तीसरी और आखिरी बात ये है, अल्लाह के नबी इमाम कईम ने फरमाया, आपने फरमाया, अत-तमीज अत-तफरीक बैन नेमती वल फितना, नेमत और फितने के दरमियान तमीज करने की सलाहियत होनी चाहिए। मेरे भाई, आज क्या हालत है, हमारे पास दौलत है, हमारे पास माल है, जिंदगी के असबाब वसाइल हैं, और हम गुनहगार हैं, बदअमल हैं, बदकिरदार हैं, तो हम समझते हैं कि हम बड़े नेक हैं, बड़े नेक हैं, क्योंकि अल्लाह हमें माल दे रहा है, दौलत दे रहा है, असबाब दे रहा है। अगर नेक ना होते, अच्छे ना होते, अल्लाह के यहाँ महबूब ना होते, तो अल्लाह ये नेमतें हमें क्यों देता। ये बहुत बड़ा धोखा है। अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ये बड़ा खतरनाक है, ये रस्सी ढीली करने वाली चीज है, मोहलत देने वाली चीज है। इज़ा रायतल्लाह युअतिल अब्द अला मासी फअलम अन्नहु तिदराज, जब तुम देखो कि अल्लाह तबारक तआला किसी बंदे को गुनाहों के बाद, गुनाहों के बावजूद, मासी के बावजूद दिए जा रहा है, तो जान लो कि अल्लाह तबारक तआला उसकी रस्सी ढीली कर रहा, उसे मोहलत दे रहा है। बहरहाल मेरे भाइयों, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला हमें अपने गिरेबान में झांकने की तौफीक अता फरमाए, अपना मुहासबा करने की तौफीक अता फरमाए, अपना हिसाब लेने की तौफीक अता फरमाए। कल क़यामत का दिन आएगा तो हिसाब किताब हमें अपनी जात का लेने का मौका नहीं बचेगा, उसके बाद हमारा हिसाब अल्लाह तबारक तआला लेगा। ये दुनिया है, यहाँ हिसाब व किताब लेके अपने अमल की, किरदार की इस्लाह कर लो। अल्लाह तआला हम सबको मुहासबे की तौफीक अता फरमाए, जायजे की तौफीक अता फरमाए, इस्लाह नफ्स की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद वाला आलिही व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।